ହୃଦୟ ନବମ ଶ୍ରେଣୀ ପିଲାମାନେ ଆଜି ଏକ୍ସରସାଇଜ ଫାଇଭ ଏର ଦଶ ନମ୍ବର ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ପରିମିତିର ତେଣୁ ସୂତ୍ର ଗୁଡିକୁ ଭଲ ଭାବେ ମନେ ରଖି ପ୍ରଶ୍ନଟିକୁ ଭଲ ଭାବେ ପଢି ତାକୁ କଣ ସମାଧାନ କରିବ ଗୋଟିଏ ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜର ସମକୋଣ ସଂଲଗ୍ନ ଗୋଟିଏ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଛୟାନବେ ସେମି ହେଲେ ଏହାର ସମକୋଣରୁ କର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରତି ଅଙ୍କିତ ଲମ୍ବର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ପିଲେ ସେ କହିଛି ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ଏଇ ତ୍ରିଭୁଜଟି କଣ ହେବ ନା ଏହା ସମକୋଣୀ ତ୍ରିଭୁଜ ହୋଇଥିବ ଏବଂ ତାର ବାହୁଦ୍ୱୟ ସମାନ ହୋଇଥିବେ ତେଣୁ ଏ ବି ସି ଏକ ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜ ସିଏ କଣ କହିଛି ଦତରେ ଗୋଟିଏ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଛୟାନବେ ସେମି ହେଲେ ସମକୋଣକୁ ଲାଗିଥିବା ଗୋଟିଏ ବାହୁର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଛୟାନବେ ସେମି ତେଣୁ ବିସି ହେବ ନାଇଣ୍ଟି ସିକ୍ସ ସେମି ତେଣୁ ଏବଂ ଯଦି ବିସି ହେବ ଛୟାନବେ ପିଲାମାନେ ଏବି କେତେ ହେବ ଛୟାନବେ ତେଣୁ ଉଭୟର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସମାନ ତେଣୁ ସିଏ ପଚାରିଛି ସମକୋଣରୁ କର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରତି ଅଙ୍କିତ ଲମ୍ବ ଏଠାରେ ପିଲେ କର୍ଣ୍ଣ କିଏ ଏସି ତେଣୁ ବି ରୁ ଯଦି ଏସି ପ୍ରତି ଆମେ ଲମ୍ବ ଅଙ୍କନ କରିବା ଏହାର ନାମ ମୁଁ ଡି ଦେଲି ତେବେ ସେ ପଚାରିଛି ବିଡି ର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମକୋଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜର ଯଦି ବାହୁଦ୍ୱୟ ସମାନ ହେଲେ ତାର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଆମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା କଣ ନା ହାଫ ଇଣ୍ଟୁ ସମକୋଣ ସଂଲଗ୍ନ ବାହୁଦ୍ୱୟର ଗୁଣଫଳ ଆମେ ଲେଖିପାରିବେ ପିଲାମାନେ ଏ ବି ସି ସମକୋଣୀ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ସମଦ୍ୱିବାହୁ ତ୍ରିଭୁଜର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ହାଫ ଗୁଣନ ସମକୋଣ ସଂଲଗ୍ନ ବାହୁଦ୍ୱୟର ଗୁଣଫଳ ପିଲା କେତେ ହେବ ହାଫ ସମକୋଣକୁ ଲାଗିଥିବା ବାହୁଦ୍ୱୟ ହେଲେ ଏବି ଯାହାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହେଲା ଛୟାନବେ ଏବି ଯଦି ଛୟାନବେ ହୁଏ ବିସି ମଧ୍ୟ ପିଲେ ଛୟାନବେ ହେବ ଇଣ୍ଟୁ ଛୟାନବେ ଦୁଇ ଚଉ ଆଠ ଦୁଇ ଅଷ୍ଟା ଷୋହଳ ଆମେ କରିପାରିବା ଛୟାନବେ କୁ ଷୋହଳ ଅଠଚାଳିଶରେ ଗୁଣ କରିବା ଆଠଶହ ଅଠଚାଳିଶ ଆଠ ନୂଆ ବାସ୍ତରି ବାସ୍ତରି ଚାରି ଛଅସ୍ତରି ଚାରିଶହ ଚବିଶ ଚାରି ନୂଆ ଛତିଶ ଦୁଇ ଅଠତିରିଶ ଆଠ ଛଅ ଚାରି ଦଶ ସାତ ଆଠ ପନ୍ଦର ଏକ ଷୋହଳ ତିନି ଏକ ଚାରି ଏଥିରେ ବାହାରିଲା କେତେ ଆମର ଫୋର ସିକ୍ସ ଜିରୋ ଏଇଟ ଏକକ କଣ ଦେଇଛି ସେମି ତେଣୁ ଏକକ ହେବ ବର୍ଗ ସେମି ଏକକକୁ କେତେବେଳେ ବାଦ ଦେବ ନାହିଁ ପିଲାମାନେ ନଚେତ ମୋର କଣ ଠିକ ମାର୍କ ପାଇବ ନାହିଁ ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ କହିଛି ଏଇ ଏସି କର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରତି ଏଇ ଏସି କର୍ଣ୍ଣ ପ୍ରତି ଯେଉଁ ଲମ୍ବ ଅଙ୍କନ ହେଲା ବିଡି ଏଇ ବିଡି ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସିଏ ପଚାରିଛି ତେଣୁ ଆମକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଥାଗୋରସ ଉପାଧ୍ୟକୁ ମନେ ରଖିବାକୁ ପଡିବ ଯେ ଯଦି ଲମ୍ବ ଏବଂ ଭୂମି ଦତ ଅଛି କର୍ଣ୍ଣ କେମିତି ମିଳେ ନା କର୍ଣ୍ଣର ବର୍ଗ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଲମ୍ବର ବର୍ଗ ପ୍ଲସ ଭୂମିର ବର୍ଗ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଏଗେନ୍ ଏସି ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏବି ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ ବିସି ସ୍କୋୟାର ହୋଲ ରୁଟ ହେଲେ ଏବି ଜାଗାରେ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା କେତେ ନାଇଣ୍ଟି ସିକ୍ସ ର ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ ନାଇଣ୍ଟି ସିକ୍ସ ର ସ୍କୋୟାର ର ହୋଲ ରୁଟ ଦେଖ ତୁମେ ଯଦି ଜାଣିଥିବ ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ ଏ ସ୍କୋୟାର ର ବର୍ଗମୂଳ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଟୁ ଏ ସ୍କୋୟାର ର ବର୍ଗମୂଳ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ରୁଟ ଟୁ ଏ ଠିକ ସେଇଭଳିଆ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ପିଲାମାନେ ଆକୁ କଣ ନାଇଣ୍ଟି ସିକ୍ସ ରୁଟ ଟୁ ନାଇଣ୍ଟି ସିକ୍ସ ରୁଟ ଟୁ ସେମି ଆମେ କର୍ଣ୍ଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଇଗଲେ କେତେ ନାଇଣ୍ଟି ସିକ୍ସ ରୁଟ ଟୁ
तेणु तीन बर्तमान एसी की आम भूमि जदि नवा तेज कौन बीडी को आम निर्णय करने सहज हेबो कारण आम ए बी सी त्रिभुज क्षेत्रफल पाई के 4608 त्रिभुज ए बी सी रो क्षेत्रफल इक्वल टू पिले कौन हम हाफ एसी इनटू बीडी हाफ एसी इनटू बीडी ए बी सी त्रिभुज रो क्षेत्रफल हमको जाना छि केते 4608 तमाम लिखि परबा 4608 इक्वल टू हाफ इनटू एसी जगह लिखि परबा हमें 96√2 इनटू बीडी से हम की बीडी पचारी अछि हमें बीडी वर्तमान निर्णय करि परबा देखो राइट साइड रे दुई भाग होई छि एपटे गुणन हेबो त 4608 इनटू 2 ये गुणन अछि राइट रे भरण हेबो 96√2 इक्वल टू बीडी दिस इंप्लाई 4608 को यदि हमें 2 रे गुणन करबा 248 को यदि 4608 रे हमें भाग करबा पिला माने बाहरिबो केते 96 तनो हमरो दिस इंप्लाई बीडी इक्वल टू 96√2 हमें आपको समहर करबा 96√2 बाय √2 इनटू √2 ले माने केते हो 96√2 √2 √2 जे 2 96 को जदी हमें दुए भाग करले हो 48 इक्वल टू 48√2 सेमी तनो से पचारी थिला जे कर्ण प्रति अंकित लंब केते वर्तमान कर्ण एसी प्रति अंकित लंब बीडी रो दर्घ हमको मिलि गला केते सेमी पिले 48√2 सेमी लवने वर्तमान में 11 नंबर क्वेश्चन आंसर करिबा गोटिए समबाहु त्रिभुज रो क्षेत्रफल तुमको पिले माने जणा छि जे समबाहु त्रिभुज रो क्षेत्रफल बाहु को कतले केने हबो √3/4 ए स्क्वायर यदि उच्चता दत थाए क्षेत्रफल हबो 1/√3 इनटू उच्चता स्क्वायर एक वर्ग क्षेत्र रो क्षेत्रफल रो 3.5 गुण वर्गाकार क्षेत्र रो कर्ण रो दैर्घ्य 20 मीटर हेले त्रिभुज रो परिसीमा निर्णय करो जेउठारे की √3 रो मान देछि पिला माने 1/3/4 तेनो हमकु कोन दत अछि कर्ण रो दैर्घ्य दत अछि कार वर्ग क्षेत्र रो वर्ग क्षेत्र रो यदि कर्ण दत थाए बाहु केमिति निर्णय हुए ना लिखि दो फास्ट के तमे पिले वर्ग क्षेत्र रो कर्ण रो दैर्घ्य कर्ण इक्वल टू 20 मीटर लिखिबो वर्ग क्षेत्र रो बाहु इक्वल टू कर्ण बाय √2 तनो कर्ण पाए के लिखिबा हमें केते 20 बाय √2 आपको समहर करबो 20 √2 बाय √2 इनटू √2 ले माने 20 √2 बाय 2 2 दशा 20 इक्वल टू 10√2 इक्वल टू 10√2 वर्तमान वर्ग क्षेत्र बाहु दैर्घ्य हमें पाइले 10√2 तबे वर्ग क्षेत्र रो क्षेत्रफल क्षेत्रफल इक्वल टू पिले केते हिबो ना बाहु रो वर्ग बाहु रो स्क्वायर इक्वल टू 10√2 रो होल स्क्वायर इक्वल टू केते हिबो 10 रो वर्ग पिला माने 100√2 रो वर्ग हबो 2 इक्वल टू 200 एकक देई जे पिले कोन मीटर वर्ग मीटर मीटर स्क्वायर 200 मीटर स्क्वायर तापर देखो से कोन कहि छी समबाहु त्रिभुज रो क्षेत्रफल
वर्ग क्षेत्र रो क्षेत्रफल रो 3.5 गो हमें लिखि पारिबा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन वर्ग क्षेत्र क्वेश्चन प्लीज लिखि देबो टिके लेट समबाहु त्रिभुज रो बाहु रो दैर्घ्य इक्वल टू ए तो हमें लिखि पारिबा रूट 3/4 स्क्वायर इक्वल टू वर्ग क्षेत्र क्षेत्रफल केते पाई दि पिला 200 रो 3.5 गुण तो हमें लिखि पारिबा इंप्लाइड दैट रूट 3/4 स्क्वायर इक्वल टू 200 गुण आकु भग्नाश कले पिले केते हि जिवो 35/10 दशमिक पर गोटी अंक अछि त हर रो 1 रे आमे गोटी शून्य देले 5 रे गोटी लेके देबो 5 7 35 5 2 10 2 रे गोटी लेके केते हे जिवो 100 तनो दिस इंप्लाई रूट 3/4 स्क्वायर इक्वल टू 107 700 दिस इंप्लाई ए स्क्वायर इक्वल टू केते मिले हे जिवो 700 गुणन उल्टा हे जिवो 4/√3 पिला माने देखो रूट 3 रो मान से देई अछि त केते हेबो 700 गुणन 4/1.3/4 इक्वल टू 700 गुणन 4/4 के 4 प्लस 3 7/4 इंप्लाइज दैट ए स्क्वायर इक्वल टू 700 गुणन 4 गुणन केते जो पिले 4/7 7 ले केते हो 100 तनु 4 4 16 गुण 100 पिला माने केते हेबो ए स्क्वायर इक्वल टू 1600 दिस इंप्लाई ए इक्वल टू वर्ग हटेले राइट रे पिला माने कोन हेबो वर्ग मूल 1600 कार वर्ग ना 40 तनु समबाहु त्रिभुज रो प्रत्येक बाहु रो दैर्घ्य हेबो केते 40 मीटर जते बेले आमे समबाहु त्रिभुज रो बाहु दैर्घ्य को पाई गले ताहले तारो परिसीमा केते हेबो आमे जानि छंती जे 3 बाहु रो समष्टि इक्वल टू परिसीमा तनो लेखि पारिबा आमे समबाहु त्रिभुज रो परिसीमा परिसीमा सूत्र पिला माने कोन इक्वल टू 3 गुणन बाहु बाहु का मैं ये समझी इक्वल टू 3 × 40 30 40 30 120 120 मीटर तेणु आमर त्रिभुज परिसीमा पिला माने मारला 120 मीटर पिला माने वर्तमान 12 नंबर लख वेरी वेरी इंपोर्टेंट है तुम बही रो उदाहरण मध्य अछि गोटिए समबाहु त्रिभुज रो अंतस्थ एक बिंदुरु एहार बाहुमानक प्रति अंकित लंबत्रय दैर्घ्य यथाक्रमे 3 सेमी 4 सेमी 5 सेमी हेले त्रिभुजर क्षेत्रफल केते से कोई जे एको समबाहु त्रिभुजर जे जेउ त्रिभुजर प्रत्येक बाहु दैर्घ्य समान से होति समबाहु त्रिभुज अंतस्थ एक बिंदुरु बाहुमानक प्रति अंकित लंबर दैर्घ्य अंकित एक अंतस्थ बिंदु बाहुमानक प्रति लंब लेमन द्वारा पी ये हम क्यू ये हम आर अंकित लंबर दैर्घ्य ये ला ओ यदि आम एक त्रिभुज ना के ओ ए बी त्रिभुज
देखो पिला माने एपी डा बीसी प्रति लंब ओआर डा एबी प्रति लंब ओ क्यू होउची एसी प्रति लंब तो ए लंबत्र से यथाक्रमे देजी ये हम तमरो 3 सेमी ये हम केते 4 सेमी ये तमरो हम 5 सेमी तबे त्रिभुजर क्षेत्रफल निर्णय करो आमे वर्तमान ए बाहुदक को कोण ने परबा एकक ए ये भी हम एकक ये भी हम एकक तणु आमे लिखि परबा त्रिभुज लेट ए बी सी समबाहु त्रिभुजर बाहुर दैर्घ्य समान ए ए सेमी हमें जानती ओपी ओ ओ ओआर परपेंडिकुलर एबी ओपी परपेंडिकुलर बीसी ओक्यू परपेंडिकुलर एसी तो हमें वर्तमान भाग फर्स्ट रे त्रिभुज एओबी रो क्षेत्रफल हमें पिल माने जानि छंती यदि भूमि आ उच्चता लत अछि क्षेत्रफल होबो केते हाफ ए भूमि भूमि होबो के थारे एबी गुणन उच्चता होबो के रे ओआ इक्वल टू हाफ ए एबी जगह रे ए ओआ रे होबो 3 3 इनटू ए 3 ए 3 ए बाय 2 3 ए बाय 2 ठीक सही परी त्रिभुज बीओसी त्रिभुज बीओसी रो क्षेत्रफल पिला माने तमरो जा उदाहरण देछि हाफ ए बीसी गुणन ओपी हाफ ए बीसी जारे पिला हमें लिखि परबा केते ए एकक बारे सेमी एवं ओपी हबो 4 2 2 गुणे 4 समान 2a 2a वर्ग सेमी ये हबो वर्ग सेमी ठीक से भली त्रिभुज एओसी रो क्षेत्रफल इक्वल टू हाफ ए भूमि हबो एसी लंब हबो ओक्यू इक्वल टू हाफ ए इनटू ए ओक्यू हबो पिले 5 इक्वल टू 5 इनटू ए 5 ए बाय 2 वर्ग सेमी देखो ये तीनोटी जो त्रिभुज एओबी बीओसी एओसी ये का भीतर अछंती ये त्रिभुज एबीसी मध्य रे अछंती तो हमें लिखि परबा अते त्रिभुज एबीसी रो क्षेत्रफल इक्वल टू त्रिभुज एओबी रो क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज बीओसी रो क्षेत्रफल प्लस त्रिभुज एओसी रो क्षेत्रफल दिस इंप्लाय त्रिभुज एबीसी की प्रकार त्रिभुज मिला माने समबाहु त्रिभुज तो हम लिख पारबा √3/4a² काहे कि ना बाहु दैर्घ्य मिला जाय जी ए स्क्वायर इक्वल टू हमें लिख पारबा एओबी जगह रे 3a/2 प्लस 2a प्लस 5a/2 इंप्लाइज दैट √3/4a² इक्वल टू ले लॉस आबो हबो 2 ये हबो केते 3a 2 2 गुणे 4a प्लस 5a इंप्लाइज दैट √3/4a² इक्वल टू 3 4 7 5 12a 12a बाय 2 212 नाउ नाउ लिखि परबा √3/4a² इक्वल टू 6a इक्वल टू 6a दिस इंप्लाई a स्क्वायर इक्वल टू कते हबो पिले a a गेट कैंसिल दिस इंप्लाई a इक्वल टू 6 इनटू 4/√3
इक्वल टू 24 बाय रूट 3 समहर कोले से केते हो 24 रूट 3 बाय 3 3 * 24 ला माने वर्तमान में बाहु दैर्घ्य पाई गेलो केते ना बाहु दैर्घ्य पाई गेले 80 रूट 3 सेमी से पचारि जी त्रिभुजर क्षेत्रफल अते त्रिभुजर क्षेत्रफल इक्वल टू रूट 3 बाय 4 ए स्क्वायर पिला माने रूट 3 बाय 4 ए पाई लिखबा में 80 रूट 3 रो स्क्वायर इक्वल टू रूट 3 बाय 4 8 वर्ग 64 रूट 3 रो वर्ग 3 4 हेले 16 इक्वल टू 48 रूट 3 वर्ग सेमी आंसर ना माने समबाहु त्रिभुजर क्षेत्रफल हेबो 48 रूट 3 वर्ग सेमी धन्यवाद Lord Jagannath Academy, happy to help you for more queries, contact us. Thanks.